Hello everyone, today here I am again in front of you with a new lesson from class 11th snapshot book, and the story is all about the summer of the white horse. This story is all about two Armenian boys. First one is Aram, who is 9 year old, and the second one is Morad, who is 13 year old. They are from the Garo Galin tribe. Actually, this story is all about this tribe and these boys. The hallmark of this tribe is honesty and truth. Okay, now before going to the story, let's get a quick information about the author, which is on your screen. About the author, he was born on, means William Saroyan. William Saroyan was born on August 31st, 1908 in Fresno, California, US. He died on May 18, 1981 in the same place. Again, he was an Armenian and American novelist, playwriter and story writer. He was awarded by the Pulitzer Prize for drama in 1940, and in 1943 won the Academy Award for Best Story for the film The Human Comedy. Saroyan is regarded on the greatest writers of 20th century. So now getting the brief information about this author, now coming to the character sketch. Now just take a quick character sketch. So this is the story based on four characters, as you can see on your screen. The first character is Aram. As I told you, this is a 9-year-old Armenian boy, belongs to Garo Galian tribe, and he was a carefree and joyful kid. He was also honest and timid. But jo timid ka matlab jo hota hai, thoda sa darpok hota hai. To ye honest bhi tha aur ye darpok bhi tha. Now moving toward another leading character, that is Morad. Morad, he was a son of Zorab. Okay, again, Morad is a 13-year-old boy, belongs to the same tribe, same family, but he was the cousin of Aram, and his father name was Zorab. He was a son of Zorab. Zorab is a practical man, but when we talk about Morad, he is totally opposite to his father, right? He was the craziest person of his family, just like his uncle Khosrow. He was not so honest as his family on tribe. Now coming to the third character, that is Uncle Khosrow. He was Aram's uncle and a crazy person with a strong head. He was just an irritating and frustrating personality. He got angry quickly. Okay, now last, that is, okay, Mr. Byron. He is a farmer. So basically, if we find out, this story moves around the two leading characters. First one is Aram and the second one is Morad. Now coming to the story. Before we come to the story, let's get some word meanings of few paragraphs, or first paragraph we can say. There is a word, magnificent. Magnificent means extremely beautiful. And the second word, daybreak. Daybreak means dawn. Jab भोर का समय होता है उसे हम डॉन कहते हैं, अराउंड 4, ठीक है? उसके बाद होता है मिस्टीरियस, विच मीन्स फुल ऑफ मिस्ट्री. नाउ अरम इज अ 9-year-old बॉय, बिलोंग्स टू गैरो गालिनियन ट्राइब. ओके, सो दिस ट्राइब इज बेसिकली मेंट फॉर हिज ऑनेस्टी एंड ट्रूथ. नाउ अरम इज टेलिंग सेल्फ, राइट? जैसे कि वो खुद ही ऑथर है, वो अपनी स्टोरी खुद ही बता रहा है. सो अकॉर्डिंग टू ऑथर, अरम इज टेलिंग हिज स्टोरी बाय हिज ओन, दैट ही वाज टेलिंग कि व्हेन आई वाज 9, द लाइफ फॉर मी इज सो ब्यूटीफुल, सो वंडरफुल एंड अ लिटिल बिट मिस्टीरियस, जस्ट लाइक अ ड्रीम, है ना, एक सपने की तरह था. उसके लिए एक लाइफ बहुत खूबसूरत चीज़ थी, लेकिन थोड़ी मिस्टीरियस थी. नाउ आगे जाके जानेंगे कि वो थोड़ी मिस्टीरियस क्यों थी, बट फॉर हिम द लाइफ इज सो ब्यूटीफुल एंड लिटिल बिट मिस्टीरियस. एट दैट टाइम ही वॉज अस्लीप एंड ही वॉज ड्रीमिंग अबाउट समथिंग वंडरफुल. वो कुछ बहुत अच्छा
ड्रीम कर रहे थे, यानी सपने देख रहे थे. नाउ एट दैट टाइम मौराज शोड अप, मतलब होता है कि उसी समय पर मौराज जो है, मौराज केम एंड नॉक्ड और टैप्ड ऑन हिज विंडो. जब अरम सो रहे थे उसी समय मौराज आए, उन्होंने टैप किया विंडो पे. सो एज यू नो फ्रॉम द कैरेक्टर स्केच कि मौराज इज अ बॉय और एन एडोलेसेंट बॉय, ठीक है, ही इज इन द एडोलेसेंट एज वेयर ही इज कॉल्ड एज द क्रेजीएस्ट मेंबर ऑफ हिज फैमिली. मतलब उनको एक सनक थी, वो कभी भी कुछ भी कर सकते थे. मतलब वो कुछ करने से पहले ज़्यादा सोचते नहीं थे कि क्या सही होगा क्या गलत होगा, बट अगर उनको कोई चीज़ अच्छी लगी सो दैट्स इट, ही वॉन्ट टू डू दैट एंड ही विल डू दैट. ऐसी उनकी प्रवृत्ति थी, दिस वॉज इज कैरेक्टरिस्टिक्स हम कह सकते हैं, राइट. नाउ तो मौराद इस तरीके से थे. नाउ व्हेन ही टैप्ड, सडनली अरम गॉट अप एंड जंप फ्रॉम द बेड. व्हाट ही फाइंड, ही वॉज टोटली सरप्राइज्ड बिकॉज जो उन्होंने देखा, व्हाट ही सॉ, इट वॉज अनएबल फॉर हिम दैट इट इज पॉसिबल. अब बात ये थी कि देखा क्या था. एज आई टोल्ड यू अर्लियर कि अरम नॉक्ड एट हिज विंडो व्हेन इट्स डॉन, मींस एट इन द 4 o'clock इन द मॉर्निंग, राइट, एट 4 o'clock इन द मॉर्निंग, राइट. सो आउटसाइड इट वॉज डार्क, बट इतना उजेला था, दैट वॉज इनफ लाइट दैट द पर्सन कैन सी वॉट इज गोइंग ऑन. And he was totally surprised. Aram was totally surprised by seeing the view. What he saw, the thing he found, that Morad is with a horse. He was sitting on a horse. He was totally gone of his mind and his eyes widened up with surprise. Ki baap re, ye kya ho? What is this happening? Morad come with a horse. और वो हॉर्स आया कहाँ से? देर आर लॉट्स ऑफ क्वेश्चन इन हिज माइंड. नाउ अगेन वॉट हैपन, जब उन्होंने पाया कि मौराद बैठा हुआ है, तब वो सोचने लगे, ही स्टक टू द विंडो एंड स्टार्ट रबिंग हिज आइज. वो आश्चर्यचकित होकर के विंडो से टिक गए और विंडो से बाहर देखते हुए उन्होंने अपनी आँखों को मलना स्टार्ट किया. उनको ऐसा लग रहा था दैट दिस इज नॉट एक्चुअल, दिस इज नॉट रियल. बट एट द सेम टाइम मौराद सेज, दिस इज रियल, दिस इज एवरीथिंग इज रियल व्हाट यू आर सीइंग, ओके. सो इफ यू वांट टू राइड, अगर तुम घोड़े की सवारी करना चाहते हो, जस्ट जल्दी से बाहर आ जाओ, है ना, जल्दी से बाहर आ जाओ एंड कम विद मी, वी विल गो फॉर अ राइड, ऐसा उन्होंने कहा. नाउ Aram was so surprised, he was not able to believe that what he is seeing is actually in front of him. As he wants to say that what was his first dream, actually his dream was to ride a horse. Like this is the day when he found a horse in front of him. It's just like his dream come true. Now today is the day when he is going to ride a horse. और उसको देख करके वो इतना खुश था, जिस लाइक उसका एक सपना पूरा होने वाला था, क्योंकि उसका हमेशा से एक सपना था कि वो घोड़े पर सवारी करे. और आज शायद उसका वो सपना पूरा होने वाला था, क्योंकि उनको ऐसा लग रहा था, क्योंकि वो ही आज एक दिन था जब घोड़े के साथ मौराद उनके सामने खड़ा था. नाउ द इन द नेक्स्ट पैरा अगेन आरम इज टेलिंग दैट एज वी बिलोंग टू अ पुअर फैमिली, राइट, एंड एज वी बिलोंग टू द फैमिली जस्ट कि हम बहुत गरीब होते थे, तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस थे. कॉन्सिक्वेंसेस मतलब रिजल्ट, उसके अगेंस्ट एक रिजल्ट आ रहा था कि मैं विश्वास नहीं कर पा रहा था देखते हुए भी कि दिस इज द सेम thing which I am watching, what I am watching, this is the thing what I am seeing, right, ye wahi cheez hai jo main dekh raha hu. He was totally surprised.
Now, he added on that we belong to the Garugalian family and from 11th centuries, ठीक है, our family is poor, right? और सबसे बड़ी बात, the thing about the family is, their hallmark is the honesty and trust. And for that, they always think that they are the wealthiest person. Wealthiest मतलब सबसे rich. Because they are honest, they are trustworthy, right? Just because of this, वो हमेशा ये सोचते थे, मतलब उनकी tribe हमेशा ये सोचती थी कि वो इस दुनिया के सबसे richest, the wealthiest person है इस मामले में. Now, the basic thing is, the Garugalian tribe is that much poor. कि उनको कभी कभी ये भी नहीं पता होता था कि फ्रॉम वेयर दे विल गेट देयर फूड, राइट, बट देन ऑल्सो एवरी टाइम दे फाउंड देयर फूड. मतलब उनके पास ऐसी कोई रिसोर्सेस नहीं थे, लग्जीरियस लाइफ नहीं था, ऐसे बहुत अच्छी चीज़ें नहीं थी, बस उनके लिए खाना और जीवन बिताना ही एक ज़िंदगी जीने का तरीका था और कुछ नहीं था. और एक हॉर्स होना एक बहुत बड़ी बात थी, वो भी इतना ब्यूटीफुल हॉर्स होना. ही वॉज टोटली सरप्राइज एंड ही वॉज नॉट एबल टू एक्सप्रेस हिमसेल्फ कि अब मैं क्या करूं, राइट. नाउ एट द सेम टाइम वो ये सोचने लगते हैं कि जब मेरी फैमिली इतनी पुअर है कि हमारे पास खाने के लिए पैसे नहीं होते हैं, इवन हमारे जो एंसेस्टर्स हैं या सीनियर लोग हैं, हमारे घर के बड़े बुजुर्ग हैं, वो तक ये नहीं जानते कि ये इतनी गरीबी क्यों है, देन ऑल्सो हाउ मोराद मैनेज्ड टू ब्रिंग अ हॉर्स, इट इज नॉट पॉसिबल फॉर हिम टू ब्रिंग अ हॉर्स. सो इन दिस वे ही वॉज थिंकिंग अलॉट. Again, Maharaj says, if you want to ride it, just make it quick. We don't have that much of time, right? So, yahan par jo Aram hai, he says, wait, let me wear my shirt. Mujhe meri shirt pehne do and I will come with you. Aur uske baad unhone fatafat shirt pehni and he jumped from the window on the yard. ठीक है, और उसके बाद वो हॉर्स पे चढ़ गए एंड बोथ ऑफ देम वेयर गोइंग फॉर राइड. लेकिन उससे पहले जो मुराद है उससे अरम ने एक सवाल पूछा था. उन्होंने पूछा, अरम डिड यू टेल मी वेयर फ्रॉम वेयर यू ब्रॉट दिस हॉर्स, क्या तुम मुझे बता सकते हो कि तुमने हॉर्स कहाँ से लाया है, क्या तुमने ये चोरी किया है. सो वहाँ पर जो है मुराद का एक ही आंसर था, इफ यू वॉन्ट टू राइड जस्ट क्विकली मेक इट अप बिकॉज वी डोंट हैव दैट मच ऑफ टाइम. तो इतना सुनने के बाद आरम वॉज क्लियर अबाउट हिज व्यूज कि नहीं, मुराद ने कहीं ना कहीं से इसे चोरी किया. एंड ही वॉज नॉट रेडी, एक्चुअली ही वॉज कन्विंसिंग himself कि नहीं ये चोरी नहीं हो सकती, दिस इज नॉट अ स्टीलिंग, दिस इज नॉट अ काइंड ऑफ स्टीलिंग. अगर हम कहीं से पैसे चुराते, इफ़ वी स्टील मनी फ्रॉम समवेयर एल्स, तो दिस विल बी कॉल्ड एज स्टीलिंग. बट नाउ वी हैव कीपिंग अ हॉर्स और एंड वी आर नॉट गोइंग टू सेल इट, ठीक है, फॉर few months or for some days we have kept it, है ना, because money लेने के बाद हम क्या करते हैं, उसको अपने ऊपर खर्च कर देते हैं, उसको expense कर देते हैं, उसको spend कर देते हैं, अपने expenses में include कर लेते हैं, तो वह चोरी कहलाती है. But now we are having our horse and we are not going to sell it to another person. ये बस इसीलिए कह रहे थे, ही वॉज ट्राइंग टू कन्विंस हिमसेल्फ बिकॉज उन दोनों का ड्रीम था, है ना, उन दोनों का ड्रीम था टू राइड अ हॉर्स. दे आर सो पैशनेटेड टूवर्ड्स राइडिंग अ हॉर्स. एक्चुअली अरम ऑल्सो एडेड ऑन कि आई वॉज एबल टू सी हिम मीन्स able to see horse, right, and I also can sense the breathing
ऑफ हॉर्स. ऑल्सो वन थिंग, आई कैन स्मेल द हॉर्स, आई कैन स्मेल द ब्यूटी ऑफ द हॉर्स. देन ऑल्सो ही वॉज नॉट रेडी फॉर दिस टू बिलीव कि ये हॉर्स मेरे सामने है और मौराद इसे चोरी करके लाया है. सो देन ही मेड हिज माइंड एंड जंप फ्रॉम द विंडो टू हिज यार्ड एंड देन ही जस्ट लिफ्टेड अप हिमसेल्फ एंड सैट ऑन द हॉर्स बिहाइंड द मौराद. राइट, वो मौराद के पीछे बैठ गए एंड दे फ्रॉम देयर दे स्टार्टेड द राइडिंग आफ्टर सम टाइम. ओके, सो ही लीप्ड आउट एंड सैट ऑन बिहाइंड ऑफ मौराद. लेकिन इससे पहले वो यही सोच रहा था कि इट इज़ नॉट पॉसिबल कि मौराद हैज़ डन इट बिकॉज ही बिलोंग्स टू द सेम फैमिली और ट्राइब जो कि ऑनेस्टी और ट्रस्ट के लिए जानी जाती है, उनका हॉलमार्क है. राइट, ये और वो ये भी ऐड करता है अपने सोचने में कि जो हमारी ट्राइब है वो हमेशा से ये सोचती आई है कि हम किसी को भी कभी भी कोई भी नुकसान नहीं पहुंचा सकते. इवन हमारे ट्राइब का कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं होगा जो कि डिसऑनेस्ट होगा और किसी को क्या करेगा, फूल बनाएगा. सो आगे कंटिन्यू करते हैं कि वो जब जाने लगा, वो दोनों जाने लगे, आगे एड ऑन करते हैं अरम कि उस समय वो लोग कहाँ रहते थे. एट दैट टाइम दे लिव्ड एट द एज ऑफ द टाउन ऑन वॉलनट एवेन्यू. ठीक है, वॉलनट एवेन्यू नाम के शहर के किसी अंत पर वो लोग रहते थे, किसी कॉर्नर में वो लोग उस समय रहते थे. राइट, और वहीं पे क्या था, उन्हीं के घर के पीछे एक गांव बसा हुआ था. राइट, जहाँ पे वाइनयार्ड्स थे, जहाँ पर ऑर्चर्ड्स थे, जहाँ पे इरिगेशन डिचेस थे और जहाँ पर कंट्री रोड्स थी. वाइनयार्ड्स उस जगह को कहते हैं जहाँ पर अंगूर की खेती होती है टू प्रिपेयर वाइन. ओके, दूसरी चीज़ ऑर्चर्ड, ऑर्चर्ड मतलब बगीचा होता है. थर्ड चीज़ इरिगेशन डिचेस, तो इन खेतों में पानी देने के लिए या सिंचाई के लिए जिस तरह की नलियों का इस्तेमाल किया जाता है उसे हम इरिगेशन डिचेस कहते हैं. एंड कंट्री रोड्स भी थे, कंट्री रोड्स शहरों की या गांवों के रोड्स भी थे. ही ऑल्सो एडेड ऑन कि विद इन 3 मिनट्स और आफ्टर 3 मिनट्स वो कहाँ पहुँच गए, ओलिव एवेन्यू पहुँच गए थे. और जैसे ही वो ओलिव एवेन्यू पहुँचते हैं, क्विकली ही फाउंड दैट कि हॉर्स स्टार्टेड ट्रॉटिंग, मतलब हॉर्स जो है उसकी गति थोड़ी तेज़ हो गई. ट्रॉटिंग जो होती है, जब हॉर्स जिस तरीके से दौड़ते हैं, राइट, उस तरीक़ों को हम ट्रॉट कहते हैं और वो वॉकिंग से थोड़ा स्पीडली होती है. ओके, सो उस समय अब वो अपनी फीलिंग शेयर कर रहे हैं कि हाउ ही वॉज फीलिंग एट दैट टाइम. आप लोग भी इमेजिन कर सकते हैं कि जिन लोगों ने भी घुड़सवारी ट्राई की है, घोड़ा कितना तेज़ गति से दौड़ता है, उस समय जो फ्रेश एयर उनके चेहरे पर लग रही थी, राइट, उनको फील हो रही थी, फ्रेश एंड हेल्दी एयर हम बोल सकते हैं, उनको बहुत अच्छा लग रहा था. एट दैट टाइम दे वर फीलिंग दैट दे आर इन द हेवन, उनको ऐसा महसूस हो रहा था. वाई, बिकॉज एट दैट टाइम their dreams came true, उनके जो सपने थे, जो क्योंकि वो लोग क्या थे, बहुत desires थे. एक शब्द है आप लोगों के बुक में longing, longing का मतलब होता है strong desire. So उनकी बहुत strong desire थी, right? इतनी strong desire थी किसी घोड़े को ride करने की. और आज वो strong desire क्या हो रही थी, उनकी वो strong desire जो थी वो fulfill हो रही थी. So just because of that they were so happy, so glad, and they were enjoying the moment at the same time. Aram said that we were feeling fresh air on our face and we were enjoying that fresh air and the scenery at the same time. Right, so wahan pe jo maurat tha, mauraz itna khush ho gaya tha, mauraz was that much happy kyunki as he is called the क्रेजीएस्ट पर्सन ऑफ अ फैमिली. राइट, सो उसने क्या किया, उसने इस खुशी में गाना गाना शुरू कर दिया दैट ही इज राइडिंग अ हॉर्स इन अ सुपर स्पीड एंड टुडे हिज ड्रीम केम ट्रू. राइट, इसलिए वो गाना गाना स्टार्ट कर दिया. एक्चुअली ही एडेड ऑन, एक्चुअली ही इज नॉट सिंगिंग, ही वॉज रॉरली,
ही वॉज रोरिंग. रोरिंग मतलब दहाड़ना. आप लोगों ने एक सीरियल देखा होगा टीवी पे, उसमें कार्टून नेटवर्क पे, वहाँ पे मैं हूँ जियान, मैं हूँ बड़ा ताकतवर, जैसे वो गाता है ना, फॉर एग्जाम्पल उसी टाइप का कुछ वो गाना गा रहा था, राइट. सो यहाँ पे जो मोराद था, मोराद स्टार्टेड सिंगिंग, राइट, एक्चुअली वॉज नॉट सिंगिंग, ही वॉज रोरिंग. नाउ अगेन आराम इज टेलिंग अबाउट मोराद कि जैसे हर फैमिली में, हर फैमिली में एक क्रेजी स्ट्रीक होता है, राइट, वैसे ही मोराद जो है, मोराद वॉज कंसीडर्ड एज ए नेचुरल डिसेंडेंट ऑफ द सेम, राइट, बिफोर द अंकल एंड बिफोर हिम अंकल खोसरो वॉज द क्रेजीएस्ट पर्सन ऑफ द सेम फैमिली. नाउ मैम, ये जो वर्ड्स आप बोले हैं उसका मीनिंग क्या है? ऑब्वियसली कोई भी पूछेगा. सो यहाँ पे जो क्रेजी स्ट्रीक है, क्रेजी स्ट्रीक का मतलब होता है ऐसा पर्सन जो कभी भी कुछ भी कर सकता है, राइट. और दूसरी चीज़ यहाँ पे मैंने कहा नेचुरल डिसेंडेंट. नेचुरल डिसेंडेंट मतलब एक अंशवाद होता है, एक वंशवाद होता है, तो उस वंश में जो चीज़ें चलती हैं, राइट, उस वंश की कैरेक्टरिस्टिक्स को आगे फॉलो करने के लिए, तो उस जो गारो गलानियन ट्राइब था उसमें ये क्रेजीनेस किसी किसी में पाया जाता था. तो जो मोराद है, ही वॉज द नेचुरल डिसेंडेंट फॉर द ट्राइब फॉर क्रेजीनेस. और उसके पहले जो थे वो अंकल खोसरो थे. नाउ कमिंग टू अंकल खोसरो, उनके इंट्रोडक्शन पे आते हैं कि अंकल खोसरो कौन थे. सो अंकल खोसरो जो थे, ही वॉज अ टॉल हैंडसम मैन यू कैन से, बट विथ अ स्ट्रॉन्ग माइंड. ही इज अ टोटल फ्यूरियस पर्सन, राइट. और दूसरी चीज़, ही इज़ फ्यूरियस इन टेम्पर, मतलब शॉर्ट टेम्पर हम कह सकते हैं, बहुत जल्दी गुस्सा आने वाला होता है, बहुत इरिटेटिंग होते हैं, उसके बाद सो इम्पेशेंट होते हैं, मतलब वो बहुत जल्दी किसी भी चीज़ को लेकर के इरिटेटिंग हो जाते हैं, बहुत जल्दी कोई भी डिसीजन लेने में इम्पेशेंट हो जाते हैं, उनके पास पेशेंस की कमी होती है. अब उनके फिज़िकल अपीयरेंस पे जाएं तो उनका फिज़िकल अपीयरेंस बताते हैं कि वो एक टॉल पर्सन थे, हैविंग विथ स्ट्रॉन्ग हेड, हैविंग ब्लैक हेयर्स ऑन हिज हेड, राइट. और उनकी जो मूछें थी, हिज मसाज, इट इज़ फेमस एंड लार्जेस्ट इन द सैन जोकिन वैली. जो वैली थी सैन जोकिन वैली, वहाँ पर सबसे बड़ी मूछें उन्हीं की थी, और उनको शायद उन्हीं पर ताव भी था, और थोड़े से इरिटेटिंग और फ्रस्ट्रेटिंग और क्रेजी काइंड ऑफ पर्सन वो थे, राइट. तो दिस इज़ अबाउट अंकल खोसरोव, कि ये जो थे वो इस तरीके थे. अब ना उनके बिहेवियर की बात करें, कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करें, तो वो इतने इरिटेटिंग और फ्रस्ट्रेटिंग थे, हमेशा नाराज़ हो जाते थे छोटी छोटी बातों पर, वो इस तरीके से थे. और उनका एक स्टेटमेंट था जो हमेशा वो ऐड करते थे, और लोगों को, ही कैन स्टॉप द पीपल इन द मिडल ऑफ टॉकिंग बाय रोरिंग. क्या रोर करते थे? उनका एक स्टेटमेंट होता था हमेशा, इट इज़ नो हार्म, पे नो अटेंशन टू इट, कुछ नहीं होगा, ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत नहीं. वो ऐसा बोलकर सभी लोगों को क्या करते थे? चुप करा दिया करते थे, और कहीं भी किसी की बात सुनने के लिए तैयार नहीं होते थे. नाउ एक बार का सीन जो है, एक सीक्वेंस है, वो आराम शेयरिंग इन दिस स्टोरी. ही टोल्ड दैट हिज सन आरक, मीन्स अंकल खोसरो के जो बेटे हैं आरक, राइट, He just came running, crossing 8 blocks, ठीक है, to him. कहाँ आए वो? 8 घरों को छोड़कर बार्बर की दुकान में, बार्बर की शॉप में. अंकल खुसरो क्या करा रहे थे? He was trimming his mustache, वो अपनी मूँछों को सेट करा रहे थे, राइट. एंड ही वॉज सो पैनिक, आरक वॉज सो पैनिक, वो बहुत परेशान था, एंड ही वॉन्ट्स टू टेल हिज फादर कि पापा कुछ हुआ है. सो ही वॉज सो पैनिक, उनको बहुत ही फ्रस्ट्रेटिंगली, इरिटेटिंगली उन्होंने देखा, मिस्टर खोसरोव ने देखा, अंकल खोसरोव ने देखा अपने बेटे को, एंड जस्ट उन्होंने एक साइन के रूप में पूछा अपनी जो ब्रोज हैं उनको ऊपर करके कि वॉट हैपेंड. आरक उनको बताते हैं कि हमारे घर में आग लग गई है, राइट, कि आवर हाउस वॉज ऑन फायर. बट एट दैट टाइम अंकल खोसरो सेड,
लेट इट बी, इट इज नो हार्म, पे नो अटेंशन टू इट. और इतना बोल करके ही स्टिल कंटिन्यूड विथ हिज ट्रिमिंग हिज मुसाज, वो अपने मुसाज को ट्रिमिंग करने में कंटिन्यू कर दिए. नाउ द बार्बर्स वर सो पैनिक कि अरे बाप रे व्हाट इज गोइंग ऑन, देयर हाउस वाज ऑन फायर एंड दिस पर्सन इज गेटिंग ट्रिम्ड हिज मुसाज, ऐसे कैसे हो सकता है, हाउ इज इट पॉसिबल. सो अगेन ही ट्राई टू मेक हिम अंडरस्टैंड, ट्राई टू मेक अंकल खोसरो अंडरस्टैंड कि सर आपके घर में आग लग गई है. बाय लिसनिंग दिस स्टेटमेंट अंकल खोसरो गॉट एंग्री, राइट, ही गॉट सो फ्यूरियस एंड ही रोड, और वो जोर से चिल्लाए, जोर से गजरे, इट्स इनफ, कह दिया ना, बस हो गया, ऐसा उन्होंने कहा. और वन द स्टेटमेंट ही एडेड ऑन, इट इज नो हार्म, पे नो अटेंशन टू इट, कुछ नहीं होगा, ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है. इन दिस वे क्या हुआ कि उन्होंने, उनका घर जब जल रहा था तभी भी उस पर उन्होंने ध्यान नहीं दिया. सो दिस वॉज द थिंग एंड दिस वॉज द फिजिकल अपीरियंस एंड कैरेक्टर स्केच ऑफ अंकल खोसरो. ठीक है, नाउ मूविंग टूवर्ड्स द स्टोरी. सो मोराद was the same craziest person just like him and was considered as the natural descendant to the family. और वो अपने family के natural descendant की तरह ही behave करते थे. So मोराद ऐसे क्यों थे, मोराद जो थे just अंकल खोसरो वैसे थे, इसलिए उन्हीं की तरह के थे. I had told you earlier कि वो किनके बेटे थे, that he was the son of Zorab, right? And Zorab was a प्रैक्टिकल मैन, वो एक आम आदमी की तरह सोचते थे और आम निर्णय लिया करते थे. बट ही वॉज द क्रेजीएस्ट पर्सन जस्ट लाइक अंकल खोसरो. ठीक है, अब आप बोलेंगे कि ये से कैसे. सी समटाइम्स वॉट हैपन कि फ्लैश और ब्लड एक होने पर भी जो स्पिरिट है, जो सोल है, वो एक नहीं हो पाती. बोथ सन एंड फादर are totally opposite to each other, right? जहाँ father एक practical person है, एक समझदार person है, where in the same place the son is the craziest person, he can do anything anytime, right? This kind of person, just because क्योंकि वो soulfully अपने father से थोड़ा different थे, वो अपने family के natural descendant थे, मतलब अपने tribe के Garo-Ghalinian tribe के natural descendant थे, और उस कारण से because of that reason only जो उनमें वो craziness आई थी just because of that tribe में वो थी, that's why. ठीक है, अब हम देखते हैं कि Garo-Ghalinian फैमिली में ये क्रेजीनेस किस तरीके थी. द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ द वेरियस काइंड ऑफ स्पिरिट ऑफ अवर ट्राइब हैड बीन फ्रॉम द बिगिनिंग कैप्रियस एंड वैग्रेंट. ये एक लाइन जो है वो आपकी बुक में दी हुई है जो कि उनके ट्राइब से रिलेटेड है. सी कैप्रियस का जो मीनिंग होता है वो है चेंजिंग सडनली एंड क्विकली विमिस्कल, और वैग्रेंट का मीनिंग होता है वंडर, राइट. सो अब इनके अगर हम हिंदी मीनिंग्स देखें तो कैप्रिसियस का मीनिंग होता है कि अपने मूड स्विंग्स जल्दी जल्दी आते हैं ना, या जल्दी जल्दी डिसीजंस लेने में परिवर्तन करते हैं, वो होते हैं चेंजिंग सडनली क्विकली, राइट. और उसी तरह वैग्रेंट मतलब वंडर, मतलब आवारागर्दी करना या बहुत घूमना फिरना. तो इस तरीके से जो उनकी ट्राइब थी, उनकी ट्राइब में इस तरीके के जो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेरियस काइंड ऑफ स्पिरिट्स था या इस तरह के कैरेक्टरिस्टिक्स थे, वो शुरू से ही चले जा रहे थे. इसलिए मोराद को नेचुरल डिसेंडेंट कहा गया था आफ्टर अंकल खोसरो, राइट.